Children, today I will explain to you chapter 10 of your English reader book. The chapter name is The Microwave Oven. The microwave oven did not come about as a result of someone trying to find a better, faster way to cook. During World War II, two scientists invented the magnetron, a tube that produces microwaves. Installing magnetrons in Britain's radar system, the microwaves were able to spot Nazi warplanes on their way to bomb the British Isles. माइक्रोवेव ओवन की जो डिस्कवरी जो हुई थी वो खाना बनाने के लिए किस तरीके से अच्छे तरीके से खाना बनाए उसके लिए और किस तरीके से जल्दी खाना बनाए उसके लिए खोज नहीं हुआ था। वर्ल्ड वॉर सेकेंड के समय दो साइंटिस्ट ने मैग्नेट्रॉन को इन्वेंट किए थे। और मैग्नेट्रॉन क्या है? एक ट्यूब जो कि माइक्रोवेव्स को प्रोड्यूस करता है। ये मैग्नेट्रॉन को ब्रिटेन रडार सिस्टम में इंस्टॉल किया गया। इसका काम क्या था? इसमें जो प्रोड्यूस होता है माइक्रोवेव्स वो नाजी वारफेयर को स्पॉट कर सकता था कि ब्रिटिश आइजल में कोई बम अगर गिराए तो ये माइक्रोवेव तुरंत उसको स्पॉट कर लेते थे। By accident, several years later, it was discovered that microwaves also cook food. Called the Radar Range, the first microwave oven to go on the market was roughly as large and heavy as a refrigerator. Accidentally, कुछ साल बाद ही ये डिस्कवर किया गया कि माइक्रोवेव खाना भी पका सकता है। रडार रेंज के अंतर्गत पहला माइक्रोवेव ओवन मार्केट में जब आया वो बहुत ज़्यादा बड़ा और बहुत हैवी था जितना कि रेफ्रिजरेटर होता है। The idea of using microwave energy to cook food was accidentally discovered by Percy LeBron Spencer of the Raytheon Company when he found that rudder waves had melted a candy bar in his pocket. ये माइक्रोवेव ओवन एनर्जी का उपयोग कुकिंग में भी होता है। ये बाय एक्सीडेंटली डिस्कवर किया गया किसके द्वारा? पर्सी लेब्रॉन के द्वारा, जो कि रेथियन कंपनी में एज ए एम्प्लॉय थे। उन्होंने देखा कि ये रडार वेव्स के थ्रू उनके पॉकेट में जो कैंडी बार रखा हुआ था वो गल गया था। Experiments showed that microwave heating could raise the internal temperature of many foods far more rapidly than a conventional oven. ये एक्सपेरिमेंट के थ्रू देखा गया कि माइक्रोवेव ओवन की जो हीट है उसको वो किसी भी खाने के आइटम के टेम्परेचर को जो घरेलू उपयोग के ओवन की तुलना में कहीं ज़्यादा बढ़ा देता है। The first Raytheon commercial microwave oven was the 1161 rudder range, which was marketed in 1954, rated at 1600 watts. It was so large and expensive that it was practical only for restaurant and institutional use. जो पहले रेथियन कंपनी का जो कमर्शियल माइक्रोवेव ओवन जो था वो 1161 रडार रेंज का था और वो मार्केट में पहली बार कब आया? 1954 में आया। और इसका
कितने वॉट्स का था? 1600 वॉट्स का था। और ये बहुत ज़्यादा बड़ा और बहुत एक्सपेंसिव था कि प्रैक्टिकली इसको घर में उपयोग करने लायक नहीं था। ये केवल रेस्टोरेंट, बड़े बड़े रेस्टोरेंट और इंस्टीट्यूशन में उपयोग करने लायक था। In 1967, Amana, a division of Raytheon, introduced its domestic range microwave oven, marking the beginning of the use of microwave ovens in home kitchen. 1967 में अमाना, जो रेथियन का एक डिवीजन था, उन्होंने सबसे पहले डोमेस्टिक रडार रेंज के माइक्रोवेव ओवन को डिस्कवर किया, जो कि घर में उपयोग करने लायक था। Although sales were slow during the first few years, partially due to the oven's relatively expensive price tag, the concept of quick microwave cooking had arrived. हालांकि स्टार्टिंग में इसकी खरीदारी बहुत कम थी। क्यों? क्योंकि ओवन का जो रेट था वो काफ़ी ज़्यादा था और पर इसी कारण से जल्दी खाना बनने वाले माइक्रोवेव आया मार्केट में। In succeeding years, Litton and a number of other companies joined the countertop microwave oven market. लिटन और बहुत सारे दूसरे कंपनी जल्दी ही काउंटर टॉप माइक्रोवेव ओवन को मार्केट में लाए। काउंटर टॉप, व्हाट इज काउंटर टॉप माइक्रोवेव ओवन? आप लोग बुक में, कॉपी में, इवन इन मैगजीन यू हैव सीन दैट बहुत सारे किचन का आप देखोगे कि आप ऊपर में ही नॉब रहता है और उसको स्टार्ट करने से जलना चालू हो जाता है। दैट आर कॉल्ड काउंटर टॉप माइक्रोवेव। तो ये मार्केट में लाए। बाय द एंड ऑफ 1971, the price of countertop units began to decrease and their capabilities were expanded. 1971 आते आते ये काउंटर टॉप माइक्रोवेव ओवन जो है उसका प्राइस काफ़ी कम हो गया था, पर उनमें काफ़ी उसके मशीनरी में काफ़ी सुधार किया गया, जिसके कारण उसकी कैपेबिलिटी में काफ़ी सुधार हुआ। All electromagnetic energy can be characterized as waves with a specific wavelength and frequency distributed over a continuous range known as the electromagnetic spectrum. सारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी को दो भागों में कैरेक्टराइज किए थे। पहला है स्पेसिफिक वेवलेंथ के साथ वेव्स और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। ये क्या है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम? कंटिन्यूअस रेंज में फ्रीक्वेंसी के डिस्ट्रीब्यूशन को कहा जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। For example, some radio waves have a wavelength of 6 feet and a frequency of 50 million hertz. उदाहरण के लिए कुछ रेडियो वेव्स के वेवलेंथ कितना होता है? 6 फीट और उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? 50 मिलियन हर्ट्ज के। Visible light waves have a wavelength of 400 to 700 millimicrons and typical X-rays have a length of 0.01 millimicrons and a frequency of 30 into 10 raised to 12 millions. विजिबल लाइट वेव्स के वेवलेंथ कितना होता है? 400 टू 700 मिली माइक्रॉन्स और टिपिकल एक्सरेज का लेंथ कितना होता है? 0.01 मिली माइक्रॉन्स और उसकी फ्रीक्वेंसी होती है 30 इंटू 10 रेज टू 12 मिलियंस। माइक्रोवेव्स
are the shortest of radio waves with a length of 0.1 millimeter and a frequency of 3 into 10 raised to 9 hertz. माइक्रोवेव्स जिसका वेव्स शॉर्ट होता है पर इसके रेडियो वेव्स की फ्रीक्वेंसी काफी हाई होती है। ये रेडियो वेव्स का शॉर्टेस्ट होता है, इसकी लेंथ होती है 0.1 मिलीमीटर और इसकी फ्रीक्वेंसी होती है 3 into 10 raised to 9 hertz. They are found in the non-ionizing portion of the energy spectrum between radio waves and visible light. और ये कहाँ पर पाए जाते हैं? ये रेडियो वेव्स और विजिबल लाइट के बीच में एनर्जी स्पेक्ट्रम के नॉन आयोनाइजिंग पोर्शन में पाए जाते हैं। Now the question is, what is non-ionizing? Non-ionizing means that microwaves do not detach charged particles and produce atoms with an unbalanced plus or minus charge. तो non-ionizing होता है जिसमें माइक्रोवेव अलग नहीं होते, डू नॉट डिटैच चार्ज ये चार्ज पार्टिकल को डिटैच नहीं करता बल्कि एटॉम्स को प्रोड्यूस करता है अनबैलेंस प्लस में। Microwaves can therefore safely produce heat and not cause food to become radioactive. देखो नॉन आयोनाइजिंग मीन्स होता है माइक्रोवेव जो है चार्ज पार्टिकल को डिटैच नहीं करता है। इसी कारण से जो है माइक्रोवेव्स जो है हीट को तो प्रोड्यूस करता है, बहुत अच्छा हीट प्रोड्यूस करता है, पर जो फूड आइटम है उसको रेडियो एक्टिव नहीं बनाता है। Microwaves are reflected from most metal, but they reduce inductive resonances in the atoms of many other substances. मैक्सिमम मेटल से माइक्रोवेव रिफ्लेक्ट होता है, पर ये प्रोड्यूस क्या करते हैं? इंडक्टिव रिजोनेंसेस। एटम में दूसरे सब्सटेंसेस के एटम में इंडक्टिव रिजोनेंसेस प्रोड्यूस करता है। It was the discovery of their reaction to metal that led to the invention of radar. ये जो है उनके रिएक्शन का मेटल के रिएक्शन का डिस्कवरी है जो कि आगे जाकर रडार के इन्वेंशन में काफी मददगार रहा। It was their ability to produce resonant coupling that led to the invention of the microwave oven. ये रिजोनेंट कपलिंग के प्रोड्यूस की एबिलिटी है उनके जो कि माइक्रोवेव ओवन के इन्वेंशन में मददगार आगे जाके रहा। I think student now you have understood the chapter.